आज तो हरामियों ने तो हद पार कर दी, क्योंकि आज ये लड़का दूसरे लड़के को रसगुल्ला खिल रहा हो रहा है तो इनका दूसरा साथी आवाज देखकर लड़के को बुला लेता है और बोलता है, ये देखो सोने की चेन। और लड़का जब दूसरा कट्टा फाड़ कर देखता है तो उसमें आईफोन का डिब्बा होता, और जब ये तीसरा कट्टा फाड़ने जा रहा होता है तो इनका मालिक आ जाता है और बोलता है, अब तुम तीनों मुझे कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे ये 4 लाख में सब काम करके देगा। तो ये लड़का अपने मालिक से बोलता है 3 लाख में करके देंगे। फिर लड़के का मालिक चला जाता है और ये दोनों मिलकर एक करके कट्टे फाड़ देते हैं और कट्टों में से कुछ भी नहीं निकलता है। फिर जो लड़कों ने किया, अगर आप भी मेरी तरह पानी पीते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और इस वीडियो को पानी पीने वाला ही लाइक सब्सक्राइब करेगा, कोई दारू पीने वाला बेबड़ा नहीं। फिर एक आदमी आकर बोलता है, तुम लोग भी फंस गए सेठ के जाल में। सेठ हमेशा ऐसा ही करता है।